बाइक का एक्सीडेंट अभी शाम को हुआ, तकरीबन कोई 8:30 बजे के करीब डिग्री कॉलेज मेंढर के एडजेसेंट उसके नज़दीक ही, जिसमें एक जो बाइक राइडर था उसकी डेथ हो गई है, दूसरा इंजर्ड हो गया और उसको मल्टीपल इंजरीज हैं। एक फ्रैक्चर है जो जिसकी डेथ हो गया, उसको लीगल फार्मेलिटी करके हम एम्बुलेंस के थ्रू घर भेज रहे हैं। पुलिस के को हमने हैंड ओवर कर दिया और पुलिस ने अपनी फार्मेलिटी कंप्लीट कर ली है। जो दूसरा है उसको फर्स्ट एड दे के हम उसको फर्दर ट्रीटमेंट के लिए रजौरी भेज देंगे मेडिकल कॉलेज में।